शहर के एक कोने में राधा नाम की महिला चाट का ठेला लगाती थी। गरीब होने के बावजूद वह हमेशा मुस्कुराकर ग्राहकों से मिलती। उसकी चटपटी चाट लोगों को बहुत पसंद आती। कमाई से वह अपने बच्चों की पढ़ाई का खर्च उठाती। एक दिन कुछ छात्र बिना पैसे के आए तो राधा ने उन्हें मुफ्त में चाट खिलाई। बच्चों ने यह बात अपने माता पिता को बताई। अगले ही दिन कई लोग राधा की मदद करने और उसका ठेला सजाने आ गए। अब राधा का चाट ठेला पूरे मोहल्ले में मशहूर हो गया। उसकी मेहनत और दयालुता ने उसे सम्मान दिलाया।